गाइस, वेलकम टू माय व्लॉग। मैं मेरे घर के पेड़ पौधे दिखाता हूँ आपको। ये दूसरा पौधा, ये तीसरा, यहाँ पे मैंगो भी डले हैं। ये बेला बोलते लाइक इसको, कोई सी तो बेला है। ये पिंक फ्लावर, येलोवेयर टाइप का कॉपीराइट। ये बेला बहुत लगी, आई थिंक मनी प्लांट है। और ये कोई सी है, एंड ये सब प्लांट्स है।